दोस्तों मान लीजिए किसी दिन शार्क और डॉल्फिन की आपस में लड़ाई हो जाए तो क्या होगा। आप सोच रहे होंगे कि इतनी प्यारी सी दिखने वाली डॉल्फिन इस खतरनाक शार्क का क्या बिगाड़ लेगी। तो दोस्तों आप गलत हैं, क्योंकि डॉल्फिन शार्क से बहुत फुर्तीली होती है और उसके पास एक हॉरिजॉन्टल पूंछ भी होती है जो कि उसे ऊपर से नीचे और नीचे से ऊपर तेजी से जाने में मदद करती है। और इसी वजह से डॉल्फिन नीचे से ऊपर जाते हुए अपने मजबूत मुंह से शार्क के नाजुक पेट पर हमला कर देती है और यही वजह है कि शार्क डॉल्फिन से डरती है।